इन चाइना वालों ने एक ऐसा काम कर दिया है जिसे देख करके मोदी जी के भी होश उड़ गए हैं। तो देखो, पूरी दुनिया में जितने भी पुल बनाए जाते हैं वो पानी को क्रॉस करने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन चाइना वालों के दिमाग में तो कीड़ा है, इसलिए उन्होंने एक ऐसा ब्रिज बना दिया है जो कि पानी को नीचे गिराता है। और इस ब्रिज का नाम है लीबो जांगजिंग ब्रिज, क्योंकि जब बरसात के मौसम में पहाड़ से बहुत सारा पानी एक जगह इकट्ठा हो जाता है, इसी पानी को ये ब्रिज बड़े ही कूल तरीके से नीचे गिराता है और इस गिरते हुए पानी से एक रेनबो इफेक्ट बनता है जो कि दिखने में बहुत सुंदर लगता है। और सिर्फ इसी वजह से ये ब्रिज आज टूरिस्टों के लिए एक फेमस स्पॉट बन चुका है।